Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, today we are going to have a discussion about 2017 PPSC biology past paper. And in 80% questions, like first 80 questions out of 100 MCQs, they are from the subject. And 20 questions are from general knowledge. Like in this year, we have told the syllabus that 80% questions are 80% related to subject, and 20% general knowledge questions are included. First question which we are going to discuss over is about the most common respiratory pigment in mollusks and crustacean is. So, animal kingdom में different types के respiratory pigment मिलते हैं for carrying oxygen. Mollusca के अंदर most common जो respiratory pigment है it is hemocyanin, that is blue color respiratory pigment. जबकि दूसरे जो रेस्पिरेटरी पिगमेंट है इसमें आप जानते हैं हीमोग्लोबिन विच इज रेड इन कलर एंड पोजेस्ड बाय मोस्ट ऑफ द मैमल्स एज वेल एज अदर वर्टिब्रेट्स. ब्लू कलर हमने डिस्कस किया हीमोसायनिन. ग्रीन कलर क्लोरोक्यूरिन विच इज पोजेस्ड बाय लीचेस मरीन वर्म्स एंड सम सेगमेंटेड वर्म्स अदर देन लीचेस. वॉयलेट या पिंक जो है वो कलर वो भी कुछ एनिमल के पास मौजूद होता है लाइक मरीन वर्म्स including peanut worms and brachiopods. Question number two is about that these are well known for their high potential fecundity. High potential fecundity, सबसे ज्यादा offsprings जो produce करते हैं organism per reproductive time में वो है fishes. तो fish में per time जो production होती है वो सब दूसरे organism से comparatively ज्यादा है. It may exceed more than a lakh. एक लाख से भी ज्यादा जो है एक टाइम पे बहुत सी फिश स्पीशीज ले कर रही होती. एंड रेडिएशन causes which type of diseases? रेडिएशन मोस्ट कॉमनली कॉज करती है बेटे ल्यूकीमिया. इट मे रिजल्ट इन द बोन मैरो डिजीजेस एज वेल लेकिन मोस्ट कॉमनली रेडिएशन खासतौर पर जो है वो कुछ कॉज करती है ल्यूकीमिया या वाइट ब्लड सेल कैंसर. In 2017, fourth question was about red data book. It provides data on what type of information are there, red flower plant, fishes, or list of plants and animals, endangered plants and animals. So red data book वो है जो कि endangered species के बारे में हमें information देती है. Endangered species के बारे में उसमें information given होती है about plant endangered species or animal. Fifth question was about liver. That vertebrate liver functions in all of the following regulatory processes except. So liver, हमें पता है central metabolic station it perform a variety of functions like maintenance of blood sugar level by storing glycogen. Yes, it performs detoxification of harmful substances. Yes, इसमें SCR abundantly होते हैं having P450 oxidases enzyme जो detoxification करते हैं. Nitrogenous waste की production वो भी लिवर में होती है जैसे कि आपने यूरिया साइकिल लेवल में पढ़ा हुआ. बट एक्सक्रीशन ऑफ सॉल्ट्स इज नॉट द फंक्शन ऑफ लिवर. सो बीटा इज द राइट ऑप्शन ओवर हियर. ये सारे फंक्शंस हैं लिवर के लेकिन सॉल्ट्स के एक्सक्रीशन या अननेसेसरी सॉल्ट्स जो रिमूव होते हैं वो यूजुअली यूरिन के थ्रू जाते हैं एंड सम ऑफ देम दे आर रिमूव्ड बाय स्वेट एज वेल. द ट्रू स्टेटमेंट अबाउट ग्रीन हाउस इफेक्ट इज दैट इट इज कॉज्ड बाय कॉम्बिनेशन ऑफ डिफरेंट गैसेस caused by CO2, caused only by CO2, CFC, CH4 and nitrogen dioxide gases, none of these. So majority jo greenhouse effect hai usme major jo gas hai wo carbon dioxide gas hai lekin CFCs, CH4 aur iske ilawa nitrogen ke jo oxides hain ye bhi greenhouse cause kar sakte hain. 2018 ka ek survey hai jiske according carbon dioxide gas 81% role play karti hai. मीथेन 10%, नाइट्रस ऑक्साइड 7% और फ्लोरिनेटेड जो गैसेस हैं दे प्ले 3% रोल इन ग्रीन हाउस इफेक्ट. क्वेश्चन नंबर 7, स्पीशीज दैट अकर इन डिफरेंट जियोग्राफिकल रीजंस सेपरेटेड बाय स्पेशल बैरियर्स आर. तो स्पीशीज फॉर्मेशन के डिफरेंट प्रोसीजर्स आपने जो है प्रीवियस डिस्कशन में भी हमने देखे थे 4. यहाँ पे भी हम देखेंगे कि बैरियर्स के थ्रू जो स्पेशिएशन होती है दैट इज नाउन एज एलोपेट्रिक स्पेशिएशन. पेरिपेट्रिक में हमने क्या देखा था कि कोई निच आइसोलेट हो जाती है और
पैरापेट्रिक में एडजेसेंटली डेवलप होती है, लेकिन जो लास्ट टाइप है सिंपेट्रिक, सिंपेट्रिक स्पेशिएशन में विद इन द पॉपुलेशन ही कोई इंडिविजुअल जेनेटिक मॉडिफिकेशन शो करके तो न्यू स्पीशीज डेवलप कर देते हैं। सो क्वेश्चन नंबर 7 में राइट ऑप्शन है हमारे पास एलोपेट्रिक स्पेशिएशन। इस एस्पेक्ट से भी अक्सर पीपीएससी के एग्जाम्स में क्वेश्चन बन रहा है। विच जियोलॉजिकल पीरियड इन द एज ऑफ अर्थ इज ऑल्सो नोन एज द एज ऑफ फिश। तो फिशेस उनकी एज जो है वो गिवन है डिवोनियन पीरियड ड्यूरिंग पैलियोजोइक एरा। पैलियोजोइक एरा में डिवोनियन एनिमल्स में डोमिनेंट एनिमल्स फिशेस थे। दैट्स व्हाई इट इज ऑल्सो नोन एज द एज ऑफ फिशेस। The one environmental problem that is the root of all other environmental problem is obviously overpopulation is the root cause, main cause. Number 10 question, it's about silk is produced by. So silkworm produce karta hai Bombyx mori ya phir Bombyx species ke ilawa kuch spider ki species bhi web banate hue silk fiber produce karti hain, jaise yahan pe Araneae spiders ka zikr hai. Charlie option is the right answer over here. स्पाइडर्स सिल्क प्रोड्यूस करते हैं और बॉम्बिक्स मोरी सिल्क वर्म उसको यहाँ पे शो किया गया, ये सिल्क फाइबर की प्रोडक्शन कर सकते हैं। इन एनालिडा क्लोरोग्रोजन टिश्यू कन्वर्ट्स एक्सेस कार्बोहाइड्रेट्स इनटू एनर्जी स्टोरिंग मॉलिक्यूल्स ऑफ। तो क्लोरोग्रोजन टिश्यूज ये फैट्स भी बनाता है और ग्लाइकोजन भी बना सकता है एक्सेस कार्बोहाइड्रेट को कन्वर्ट करते हुए। एंड इट इज पोजेस्ड बाय A lot of annelid species, including earthworm, जो है उनके अंदर भी ये मौजूद होगा। और इसकी location अगर आप देख सकें just beside the gut, chlorogen cells or tissue, which is involved in this conversion. तो इसमें right option है Charlie. Number 12, the following are the functions served by echinoderm's water vascular system, except one. Select this option or ये हमारे पास वाटर वेस्कुलर सिस्टम के जो फंक्शंस हैं उसमें से सिर्फ स्टोरेज ऑफ गैमेट्स ये वाटर वेस्कुलर सिस्टम का फंक्शन नहीं है। अदरवाइज फीडिंग में हेल्प करता है वाटर वेस्कुलर सिस्टम एकिनोडर्म्स के अंदर, लोकोमोशन में बाय फॉर्मिंग ट्यूब फीड प्रोजेक्शन और गैसेस एक्सचेंज में भी इसी का रोल होता है। नेल्स हूव्स एंड हॉर्न्स दे आर द एग्जांपल्स ऑफ ऑब्वियसली केराटिन से बने हुए हैं, तो ये केराटिनाइज्ड डेरिवेटिव टिश्यूज हैं इंसटेड ऑफ बोन कार्टिलेज और कनेक्टिव टिश्यू की टाइप्स की बजाय। केराटिन एक वैरायटी ऑफ एनिमल्स में डिफरेंट सॉर्ट ऑफ स्ट्रक्चर्स डेवलप करता है, फेदर हॉर्न हूव्स बीक नेल्स एज वेल एज हेयर। विच ऑफ द फॉलोइंग ऑर्गन वर्क्स एज अ ब्लड बैंक एंड ऑल्सो वर्क्स एज अ ब्लड बैंक एंड ऑल्सो ग्रेवयार्ड ऑफ द ब्लड कॉर्पसल्स। तो ग्रेवयार्ड ऑफ रेड ब्लड सेल्स बोला जाता है बच्चों स्प्लीन को। सो राइट ऑप्शन है यहाँ पे अल्फा दैट्स स्प्लीन। और अगर ये स्प्लीन की ऑप्शन ना गिवन हो यू मे गो फॉर द लिवर एज वेल, कि यहाँ पे भी रिसाइक्लिंग प्रोसेस साथ-साथ चल रहा होता है। तो राइट ऑप्शन है इसमें स्प्लीन दैट इज द ग्रेवयार्ड ऑफ रेड ब्लड सेल्स मेनली जो रिसाइक्लिंग ऑफ रेड ब्लड सेल में इसका रोल होता है। टू अमाइनो एसिड्स आउट ऑफ स्टैंडर्ड 20 व्हिच आर फाउंड इन द प्रोटीन्स दे कंटेन सल्फर एटम्स एंड दे आर सिर्फ दो अमाइनो एसिड ऐसे हैं 20 में से जिनमें सल्फर होती है। वन ऑफ देम इज सिस्टीन अनदर इज मेथायोनीन और मेथियोनीन। लेकिन अगर ये क्वेश्चन हो इसमें से डाइसल्फाइड लिंकेज में कौन पार्टिसिपेट कर रहा होता है तो याद रखिएगा डाइसल्फाइड लिंकेज में इन दोनों में से सिर्फ और सिर्फ सिस्टीन पार्टिसिपेट करता है, इसकी सल्फर डाइसल्फाइड लिंकेज में इन्वॉल्व नहीं होगी। डाइसल्फाइड लिंकेज सिर्फ वहां पर नजर आता है जहां पे सिस्टीन मौजूद होगी। In mollusca, the foot is modified into a funnel in which group? तो cephalopods में देखा गया उनका जो foot है वो modify होके एक funnel like structure बना देता है जो कि उनको ultimately फिर jet propulsion movement में assist कर रहा होता है, help कर रहा होता है। Which of the following is absent in xylem of gymnosperms? तो gymnosperms के xylem के अंदर vessel elements ये absent होते हैं, जबकि ट्रैकिड्स पैरेन्काइमा या फाइबर्स जो बंडल कैप्स के तौर पे मिलते हैं ये प्रेजेंट होंगे। द रूट्स विच डिवेलप फ्रॉम एनी पोर्शन ऑफ प्लांट अदर देन द रेडिकल, रेडिकल जनरली रूट में डिवेलप होता है जो कि टैप रूट होती है।
लेकिन अगर कोई रूट्स अदर देन रेडिकल डेवलप हो रही हैं, सच रूट्स दे आर डिफाइंड एज एडवेंटिशियस रूट्स. यहाँ पे एडवेंटिशियस रूट्स शोन है डेवलपिंग फ्रॉम द लीव्स और लीफ पोर्शंस, लीफ स्टॉक. द पेरियंथ इज द टर्म यूज्ड व्हेन, पेरियंथ कलेक्टिव टर्म होती है कैलिक्स और करोला के लिए. जब कैलिक्स और करोला कंबाइन होकर एक ही जैसे स्ट्रक्चर बना रहे हो तो उसे बोलते हैं पेरियंथ. जैसे पोएसी फैमिली के अंदर पेरियंथ दो लॉडिक्यूल्स की फॉर्म में सिर्फ प्रेजेंट होती है, उसमें कैलिक्स करोला अलग से मौजूद नहीं होते. क्वेश्चन नंबर 20 वाज अबाउट विच प्लांट इज अ मॉस. तो उसमें हमारे पास मॉस प्लांट की एग्जांपल है पॉलीट्राइकम. बाकी भी जो प्लांट्स हैं मार्केंशिया, पुरैला, ये भी ब्रायोफाइट्स हैं. एंथोसिरस भी ब्रायोफाइट है, बट मार्केंशिया और पुरैला ये हेपेटिक ऑप्सिडा लिवरवर्ट्स में आएंगे और एंथोसिरस ये एंथोसिरोप्सिडा अलग से जो ग्रुप है एडवांस ग्रुप रिलेटिवली ब्रायोफाइट्स का उसमें इंक्लूडेड है. क्वेश्चन नंबर 21 वाज अबाउट इन विच ऑफ द फॉलोइंग ग्रुप वुड यू प्लेस अ प्लांट विच प्रोड्यूसेस स्पोर्स हैज वैस्कुलर टिश्यू एंड लैक्स सीड. एल्जी तो प्लांट ही नहीं है खैर, और ब्रायोफाइटा में वैस्कुलर टिश्यू भी नहीं होता तो ये भी कैटेगरी से निकल गए. जिम्नोस्पर्म्स में सीड होते हैं तो ये भी कैटेगरी से निकल गए. हमारे पास सिर्फ एक ऑप्शन बचता है, दैट इज ट्रीडोफाइटा. दे आर वेस्कुलर प्लांट्स बट दे लैक सीड्स एंड दे प्रोड्यूस स्पोर्स एट द सेम टाइम. सो राइट ऑप्शन इज ट्रीडोफाइटा बीटा. क्वेश्चन नंबर 22 इज अबाउट द डिक्लाइन ऑफ मैच्योरेशन प्रमोटिंग फैक्टर एट द एंड ऑफ माइटोसिस इज कॉज्ड बाय. तो माइटोसिस के एंड पे मैच्योरेशन प्रमोटिंग फैक्टर जब डिक्लाइन करता है तो ये किस वजह से होता है? मेनली कि जो डिस्ट्रक्टिव एंजाइम्स हैं, द एंजाइमेटिक डिस्ट्रक्शन ऑफ द साइक्लिन प्रोटीन्स. सो माइटोसिस गेट्स अंडरवे, द एंजाइम दैट ब्रेक्स डाउन साइक्लिन इज एक्टिवेटेड एंड लेवल्स ऑफ साइक्लिन स्टार्ट टू ड्रॉप. द डिक्लाइनिंग लेवल ऑफ साइक्लिन इट विल अल्टीमेटली लीड्स टू द लोअर लेवल ऑफ मैच्योरेशन प्रमोटिंग फैक्टर बाय द एंड ऑफ माइटोसिस. तो ये इसमें इन्वॉल्व होगा एंजाइम्स. ये इसके जो है वो लेवल भी शो किया गया एमपीएफ को. अगर आप पर्पल कलर में देखें कि ये डिवाइडिंग सेल में तो हाई लेवल में होगा लेकिन इंटरफेज में जब दोबारा से सेल नॉन डिवाइडिंग स्टेज में जाता है तो ये रिड्यूस हो जाता है. अगर अगर और अगर इस पॉलीसेकेराइड विच इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम, ये एलजी से ली जाती है, लेकिन कौन से एलजी से? जिलीडियम इज द मोस्ट कॉमन जेनरा और स्पीशी ऑफ रेड एलजी जो कि इसका सोर्स है एगर का, और इसको मल्टीपल एक्सपेरिमेंटल पर्पसेस में फॉर द ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया और एग्रोस जेल की फॉर्मेशन वगैरह में इसको यूज किया जाता है बेटे. नॉर्मली सेक्स लिंक जीन्स आर लोकेटेड ऑन एक्स क्रोमोसोम इन मैन. दिस इंडिकेट्स एक्स पे जीन्स है, वाई पे क्यों नहीं है? इट मीन्स एक्स क्रोमोसोम इज लॉन्गर एज कंपेयर टू वाई क्रोमोसोम, या वाई क्रोमोसोम इज लॉन्गर तो फिर वाई पे ज्यादा जीन्स होनी चाहिए थी. इसलिए हमारे पास राइट ऑप्शन है यहाँ पे चार्ली, द एक्स क्रोमोसोम इज लॉन्गर, दैट्स व्हाई इट इज हैविंग मोर जीन्स एज कंपेयर्ड टू वाई. द कम्युनिकेशन बिटवीन एनिमल्स इन बाय फिजिकल कॉन्टेक्ट, डिफरेंट टाइप्स की कम्युनिकेशन एनिमल्स में जो फिजिकल कॉन्टेक्ट से चल रही होती है उसे बोलते हैं टेक्टाइल, साउंड से अकॉस्टिक, और केमिकल कम्युनिकेशन में एनिमल्स केमिकल यूज कर रहे होते हैं, जबकि विजुअल कम्युनिकेशन इज ऑल्सो अ वे of communication between animals. Complex camera eyes of the squid, they are different from vertebrates eyes in which aspect? तो जो complex camera eyes हैं अक्सर उनको vertebrates की eyes के साथ compare करते हैं squid की, लेकिन उसमें फर्क ये है कि squid की जो eyes हैं उनकी retinal layer direction of light की तरफ होती है, जबकि vertebrates में डीपेस्ट लेयर होती है रिसेप्टर की, जो सेकंड पॉइंट में लिखा हुआ है. ये वर्टिब्रेट का करेक्टर है. हमने स्क्विड का करेक्टर देखना है या मोलस्का की आइज का, तो उसमें राइट ऑप्शन है हमारे पास अल्फा. सो अगर इसकी आइज का कंपैरिजन आप देखें तो ये है जी रेटिना की लेयर. वर्टिब्रेट आई में रेटिना रिलेटिवली डीपर लेयर होती है, जबकि इनवर्टिब्रेट आई में ये एक्सपोज्ड आई है. फिर मसल्स का भी डिफरेंस होता है कि इसमें सिलरी मसल्स हैं जो शेप चेंज कर रहे हैं, जबकि ऑक्टोपस की आई के अंदर लेंस की मूवमेंट होती है टू एंड फ्रो, जिसकी वजह से इमेज को एडजस्ट किया जाता है. दैट वाज अबाउट डिफरेंसेस अबाउट ऑफ इनवर्टिब्रेट एंड वर्टिब्रेट आईज. क्वेश्चन नंबर 27 इज अबाउट
Which of the following type is involved in creating water currents during filter feeding of a sponge? तो स्पंजेस में डिफरेंट टाइप्स के सेल्स मेंशन है. इसमें फ्लैजिलेटेड सेल्स हैं क्वेनोसाइट्स विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द जनरेशन ऑफ वाटर करंट्स. जैसे एक स्पंज की बॉडी में उसकी एक्सटेंशन शोन है. आउटरमोस्ट लेयर विच इज नोन एज पिनेकोडर्म, इट कंसिस्ट ऑफ पिनेकोसाइट्स, ही आउटरमोस्ट लेयर बनाएंगे. फिर बेटा मिडल लेयर दैट इज मेसेनकाइम, जिसमें डिफरेंट टाइप्स के सेल्स होते हैं. समटाइम उसमें अमीबोसाइट्स होते हैं, स्क्लेरोसाइट्स होते हैं, स्पिक्यूल्स या फिब्रिन्स वगैरह. जो वाटर करंट जनरेट करते हैं दे आर फ्लैजिलेटेड सेल्स प्रेजेंट इन द इनर मोस्ट लेयर ऑफ अ स्पंजेस ऑफ द स्पंजेस दे आर क्वेनोसाइट्स. तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगी फ्लैजिलेटेड सेल्स क्वेनोसाइट्स जो वाटर करंट जनरेट कर रहे होते हैं. क्वेश्चन 28. रिसेंट स्टडीज हैव शोन दैट एंटीजन ए एंड बी आर नॉट प्रोटीन्स. Instead, they are a special type of carbohydrates. So, antigen A, कौन सी type का carbohydrate है? What type of carbohydrate is it? तो आपने याद रखना है antigen A को उसकी nature को बोला जाता है galactose amine या galactose amine. और जो A allele है इसको encode करता है glycosyl transferase that produces A antigen and acetyl galactose amine. It's an amino dominant sugar. जबकि जो B है वो D galactose एक इम्यूनो डोमिनेंट शुगर बी एंटीजन प्रोड्यूस करेगा ग्लाइकोसाइल ट्रांसफरेज. तो ये एंटीजन्स बेसिकली शुगर्स होते हैं. व्हाट इज द नेशनल ट्री ऑफ पाकिस्तान? पाकिस्तान का नेशनल ट्री है सेड्रस द्योदारा या द्योदार. तो राइट ऑप्शन इसमें बीटा. द बुक स्टडी ऑफ इंस्टिंक्ट वॉज पब्लिश्ड बाय, ये फेमस बुक है इंस्टिंक्ट्स के ऊपर बिहेवियर में इथोलॉजी में, निको टिनबर्जन की. और ये कुछ एथोलॉजिस्ट के यहाँ पे पिक्चर्स है राइट साइड पे, निकोलस के वर्जन जिसने ये बुक लिखी. विच सब डिवीजन इन केस ऑफ फंजाई हैज बीन कैरेक्टराइज्ड बाय द एब्सेंस ऑफ जू स्पोर्स एज वेल एज परफेक्ट स्टेट स्पोर्स. तो ये राइट ऑप्शन है इसमें जाइगोमाइसीड, जाइगोमाइकोटा या जाइगोमाइकोटिनिया, माइकोटिना भी जो है उसको पढ़ा जाता है. एल्फा इज द राइट ऑप्शन. Zoospore क्या होता है? Zoospore is a motile asexual spore of some algae and fungi. While spore is a reproductive particle, usually single cell. तो ये जो asexual motile spores हैं, ये zoospores कहलाते हैं, which are absent in zygomycetes. Which one is not a lichen thallus? इसमें जो alpha option में लिखा है टोली पहला, it's an algae. बाकी तीनों जो lichen के groups हैं, fruticose, folios या क्रिस्टोस, ये लाइकन्स हैं. तो ये पहला ये राइट साइड शोन है इसकी पिक्चर, इट्स एनएलजी. तो अल्फा ऑप्शन थी इसमें. दे आर द आउटग्रोथ्स, क्वेश्चन नंबर 23, ऑफ सोमेटिक हाइफे व्हिच द फंगस सिंक इनटू प्लांट होस्ट सेल्स थ्रू माइन्यूट पोर्स इन द सेल वॉल. तो फंजाई प्लांट सेल वॉल को जब उसके साथ कोई रिलेशनशिप बिल्ड करते हैं, इन्फेक्ट करना चाहते हैं, तो जो आउटग्रोथ बनाएंगे दे आर एपिसोरिया. फंजाई के अंदर इस डायग्राम में देखिएगा, ये फंगल हाइफे की ग्रोथ जो पेनिट्रेटिंग हाइफे, ये एपिसोरियम से प्रोजेक्शन बना रहा है पेनिट्रेटिंग हाइफे. तो इनको बोलते हैं एपिसोरियम. ये स्पेशल टाइप के सेल्स हैं जो फंजाई के अंदर डेवलप हो रहे होते हैं. क्वेश्चन नंबर 34, व्हिच वन इज नॉट अ सबमर्ज्ड हाइड्रोफाइट. लेट्स सी के हाइड्रोफाइट्स किस तरह हैं. तो ये सारे हाइड्रोफाइट्स वाटर ड्वेलिंग प्लांट्स. वेलिसिनेरिया आप देख रहे हैं इसकी पिक्चर, इट्स फुली सबमर्ज इन द वॉटर, एक्वेरियम वगैरह में ग्रो करवाया जाता है स्पीशी को भी. वॉल्फिया ये आपको फ्लोटिंग प्लांट्स के तौर पे मिलता है, टोटली सबमर्ज नहीं है. जबकि हाइड्रिला ये भी सबमर्ज प्लांट कैटेगरी में आता है. एलोलोडिया ये भी सबमर्ज कैटेगरी में आएगा. सो राइट ऑप्शन है हमारे पास जो फ्री फ्लोटिंग प्लांट है बजाय इसके कि वो टोटली सबमर्ज हो वॉटर के अंदर, दैट्स वॉल्फिया जीनस. Weathering, like destruction of the or erosion like changes in the earth structure, maybe all of these types physical bhi ho sakti hai, biological bhi, chemical bhi. So weathering basically bolte hain breakdown or dissolving of rocks and minerals on earth surface. Aur iski ye teen types hain, physical weathering bhi ho sakti hai wind se, water se, ice se. Chemically water, rust ya rain cause kar sakte hain. और बायोलॉजिकली रूफ प्लांट्स की या लाइकन्स, एनिमल्स, इंसेक्ट्स या इवन ह्यूमन
ये भी वेदरिंग प्रोड्यूस कर सकते हैं. विच वन इज ड्रफ रेजिस्टेंस ज़ेरोफाइट सकुलेंट प्लांट. तो इनमें सकुलेंट प्लांट सिर्फ ये अगर ट्राइएंथेरिया को देखें या अपंशिया को, और ये है सोएडा फ्रूटिकोजा टाइफा, तो इसमें आपको सकुलेंट प्लांट नजर आएगा सिर्फ ये बीटा ओपेंशिया, और इसे हम एक ज़ेरोफाइट सकुलेंट स्टेम वाला प्लांट जो है वो नाम देते हैं. अ ग्राउंड प्लान शोइंग रिलेशन ऑफ फ्लोरल लीव्स टू ईच अदर एंड टू द मदर एक्सिस इन प्लांट्स इट्स रेफर्ड एज फ्लोरल डायग्राम ऑफ द प्लांट. इसमें फ्लोरल पार्ट्स का मदर एक्सिस के साथ और एक दूसरे के साथ जो है रिलेशनशिप या उनकी लोकेशन नजर आ रही होती है. क्वेश्चन नंबर 38, विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट इंक्लूडेड इन सिंगल जीन इफेक्ट मैकेनिज्म. सिंगल जीन इफेक्ट यूजली हम मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स के अंदर तो देख रहे होते हैं, लेकिन यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में ये मैकेनिज्म ऑब्जर्व नहीं की जाती. राइट ऑप्शन है इसमें यीस्ट. टॉक्सिक सब्सटेंसेस दे कैन इन्फ्लुएंस ऑर्गेनिज्म दैट वर्क वेज एट द सेलुलर लेवल. तो डिफरेंट मैकेनिज्म्स होती हैं, लाइक एंजाइम्स को इफेक्ट करते हैं सम टॉक्सिक सब्सटेंसेस, अदर दे बाइंड डायरेक्टली टू द सेल्स और द मॉलिक्यूल्स अपसेटिंग द केमिकल बैलेंस, और कुछ फर्दर टॉक्सिक सब्सटेंसेस की प्रोडक्शन भी इंड्यूस करते हैं. सो क्वेश्चन नंबर 39 में राइट ऑप्शन था डेल्टा. ऑल ऑफ दीस. C4 फोटोसिंथेटिक प्रोसेस वाज डिस्कवर्ड बाय, आप लोग जानते हैं C3 पाथवे इज केल्विन साइकिल, एंड C4 पाथवे जिसमें फोर कार्बन एट द सेम टाइम फिक्स होती हैं, और मैलेट लाइक सब्सटेंसेस, मैलेट या एस्पार्टेट इस तरह के सब्सटेंसेस डायरेक्टली प्रोड्यूस हो रहे होते हैं. इट वॉज डिस्कवर्ड बाय मार्शल हैच एंड रॉजर स्लैक. राइट ऑप्शन है इसमें डेल्टा. टू विच ऑफ द फॉलोइंग जू जियोग्राफिक रीजन्स डज पाकिस्तान बिलोंग. लास्ट जो पेपर हमने डिस्कस किया 2015 का जूलॉजी का, उसमें भी क्वेश्चन था कि जू जियोग्राफिक रीजन से रिलेटेड, तो पाकिस्तान किससे बिलोंग करता है. इट इज इन द ओरिएंटल रीजन मेनली. अगर आप ये जू जियोग्राफिक रीजन उसको देख सकें यहाँ पे, तो पाकिस्तान की लोकेशन मेनली है ओरिएंटल रीजन में बेटा. सो राइट ऑप्शन है इसमें डेल्टा. क्वेश्चन नंबर 42, फ्लैटवर्म्स समनाइडेरियंस एंड गैस्ट्रोमोलस्क्स मूव बाय मींस ऑफ वेव्स ऑफ एक्टिविटी इन द मस्कुलर सिस्टम इज अ स्पेशल टाइप ऑफ मूवमेंट लोकोमोशन व्हिच इज नोन एज पेडल लोकोमोशन. जबकि जो सेकेंड ऑप्शन लिखी है लूपिंग मूवमेंट, ये तो लीच वगैरह में जब लूप बनाती है उनमें ऑब्जर्व की गई है. वाटर वेस्कुलर सिस्टम ये ऑब्जर्व किया गया है एकिनोडर्म्स के अंदर और वॉकिंग हायर एनिमल्स के कैरेक्टरिस्टिक है. ये पहली डायग्राम पेडल लोकोमोशन को शो कर रही है और सेकंड ये लूपिंग मूवमेंट लीच के अंदर शोन है. इन फीमेल मैमल्स व्हिच द फॉलोइंग हार्मोन इज इन्वॉल्वड इन द इंडक्शन ऑफ मेमरी ग्लैंड्स टू सिक्रीट एंड इजेक्ट मिल्क. तो जो सिक्रीशन एज वेल एज इजेक्शन में इन्वॉल्व है वो है ऑक्सीटोसिन, जबकि जस्ट प्रोडक्शन में जो इन्वॉल्व है दैट इज प्रोलैक्टिन. तो इसमें राइट ऑप्शन है हमारे पास बीटा ऑक्सीटोसिन हार्मोन. इट्स हैविंग अ वैरायटी ऑफ इफेक्ट्स सोशल कॉग्निटिव न्यूरोएंडोक्राइन और ऑटो रेगुलेशन में. ये सकलिंग और बर्थ के दौरान रिलीज होता है और रेगुलेट करता है डिलीवरी प्रोसेस पार्टिलेशन या मिल्क इजेक्शन फ्रॉम द मेमरी ग्लैंड्स. इन चिक एम्ब्रियो द डिप्रेशन फॉर्म्स एट द इंटीरियर एंड ऑफ द प्रिमिटिव स्ट्रीक दैट मार्क्स द बिगिनिंग ऑफ एन इनवर्ड माइग्रेशन ऑफ एपिब्लास्ट सेल. तो प्रिमिटिव स्ट्रीक के इंटीरियर एंड पे एक इन्वेजिनेशन बिल्ड होती है स्पेशल टाइप की, जिसे हम नाम देते हैं हैंसन्स नोड का. हाइपोब्लास्ट तो बहुत पहले हम कहते हैं कि एंडोडर्म से जो है वो बिल्ट हो जाती है. ब्लास्टोडर्म ये हाइपोब्लास्ट से भी पहले बिल्ट हो चुकी होती है. और ऑर्केंटेरॉन डाइजेस्टिव कैविटी को बोलते हैं. इस डायग्राम में आप देख सकते हैं ऑर्गेनाइजिंग रीजन के तौर पे हैंसन नोड को जो है वो यहाँ पे शो किया गया एट द इंटीरियर एंड ऑफ प्रिमिटिव स्ट्रीक. प्रीन ग्लैंड जो कि बर्ड्स प्रीनिंग में फेदर की प्रीनिंग में यूज करते हैं दे आर प्रेजेंट इन बर्ड्स ऑब्वियसली. जस्ट टेल एंड पे इसे प्रेजेंट होते हैं ग्लैंड्स, तो इसे यूरोपाइशियल या फिर प्रीन ग्लैंड भी कहा जाता है. ये इसकी लोकेशन शो है और बर्ड्स जो है वो प्रीनिंग के लिए इस ग्लैंड को या इस ग्लैंड की म्यूकस लाइक सेक्रीशंस को यूज करते हैं, सीबम लाइक सेक्रीशंस को. मीडियन आई इज अ कैरेक्टरिस्टिक ऑफ रेप्टाइल्स. ये इमेज फॉर्मिंग आई तो नहीं है, लेकिन इससे डार्क और लाइट पीरियड के दरमियान जो है वो फर्क डिफ्रेंशिएट करने में हेल्प मिलती है. इट्स हैज बीन मॉडिफाइड इनटू द पाइनियल ग्लैंड इन द हायर एनिमल्स.
साइक्लिक एएमपी सेकंड मैसेंजर मैकेनिज्म एक्टिवेट्स एंजाइम, तो ये सेकंड मैसेंजर है, ये प्रोटीन काइनेज को एक्टिवेट करता है, अगर आप इस मैकेनिज्म में देख सकें। जब फर्स्ट मैसेंजर आएगा सिग्नल मॉलिक्यूल, तो रिसेप्टर डिटेक्ट करने के बाद जी प्रोटीन को एक्टिवेट करते हैं। जी प्रोटीन क्या करती है, दे अल्टीमेटली एक्टिवेट एडीनिल साइक्लेज एंजाइम, और उसके बाद ये एंजाइम एक्टिवेट करेगा सेकंड मैसेंजर को, जो अल्टीमेटली एक्टिवेट करती है प्रोटीन काइनेज ए, जो फॉस्फोरिलेशन के थ्रू फर्दर एक्टिविटी सेल के अंदर स्टार्ट करवाएगा। मेनी ज़ूलॉजिस्ट दे बिलीव दैट मल्टीसेलुलरिटी कुड हैव अराइज़न एज़ डिवाइडिंग सेल्स रिमेन टुगेदर। इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, ये भी बार बार पूछा गया है कि दो बेसिक आइडियाज हाइपोथेसिस है मल्टीसेलुलरिटी के लिए। फर्स्ट वन इज दैट कॉलोनियल और एक है सिंसिशियल। कॉलोनियल हाइपोथेसिस में क्या कहा गया कि सारे सेल्स जो कॉलोनी बनाते हैं और फिर मल्टीसेलुलरिटी डेवलप हुई कॉलोनियल ऑर्गेनाइजेशन के बाद, और ये जो स्टेटमेंट है इट स्टेट्स अबाउट सिंसिशियम। सिंसिशियम किसे कहते हैं, अ लार्ज सिंगल मल्टी न्यूक्लियट मैस। ये लोअर डायग्राम में जो मल्टी न्यूक्लियस मैस शोन है इस नाउन एज सिंसिशियम, और यही इनमें बाद में डिवीजन ऑफ लेबर डेवलप होने के बाद मल्टी सेलुलरिटी का ओरिजिन हुआ। क्वेश्चन नंबर 49, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नाउन एज स्टोन वर्ड्स ड्यू टू कैल्शियम कार्बोनेट डेपोजिशन इन द स्टेम। तो जो कैरा स्पीशीज होती हैं इनको स्टोन वर्ड्स बोला जाता है क्योंकि इनके स्टेम में कैल्शियम कार्बोनेट डिपॉजिट हो जाता है और उसको स्टोन लाइक अपीयरेंस देता है ये एल्जी। द विटामिन व्हिच इज एक्चुअली अ हार्मोन इज प्रोड्यूस्ड इन द स्किन, ये है एक स्टेरॉइड नेचर का विटामिन, विटामिन बी व्हिच इज मोर एप्रोप्रिएटली रेफर्ड एज अ हार्मोन। जब भी स्किन यूवी लाइट से एक्सपोज होगी तो ये विटामिन बी की प्रोडक्शन होती है। कॉक्सल ग्लैंड जो कि एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स हैं एनिमल किंगडम में, कुछ एनिमल्स के अंदर ये किसमें प्रेजेंट है, दे आर फाउंड इन स्पाइडर्स अरेकनिड्स। अरेकनिड्स के अंदर ये कॉमनली प्रेजेंट है, दे आर पैरेलल टू द मैल्पिजियन टिब्यूल्स ऑफ द इंसेक्ट्स। यूं कह लें कॉक्सल ग्लैंड्स फिल्ट्रेशन में या हीमोलिम्फ से वेस्ट एक्सट्रैक्शन में रोल प्ले करते हैं। ट्राइमिथाइलामाइन ऑक्साइड ये बहुत से एनिमल्स में प्रोड्यूस होता है माइन्यूट क्वांटिटी में, लेकिन ज्यादा क्वांटिटी में इसको मेजर बेस प्रोडक्ट के तौर पे प्रोड्यूस करती हैं शार्क्स एंड रेस। ट्राइमिथाइलामाइन ऑक्साइड है और इसको बाज़ुकात शार्क्स या कुछ कार्टिलेजिनस फिशेस रिटेन भी करती हैं। किस लिए रिटेन करेंगी, टू मेंटेन इंटरनल हाइपर ऑस्मोटिक कंडीशंस। फ्रूट इन फैमिली फैबेसी, ये सुपर फैमिली कैटेगराइज की जाती है समटाइम लेग्यूमिनेसी, जो लेग्यूम प्रोड्यूस करते हैं जिसमें फैबेसी, कैसलपिनेसी और माइमोजेसी फैमिली उसका जिक्र आता है। इनका फ्रूट एक फली की फॉर्म में, लेग्यूम की फॉर्म में प्रेजेंट होता है, जबकि बाकी जो है वो डिफरेंट फॉर्म्स इसके अलावा और भी हैं, जैसे मैंगो ड्रूप है, क्यूकम्बर पीको, बेरी टोमेटो और हेस्पिरिडियम ओरेंज को, पोम एप्पल को, जो बेलुस्टा है ये पोम ग्रेनेट को बोला जाता है। ये आपके पास सिलिकॉन फ्रूट है जो क्लोज्ड एक ट्यूबुलर फॉर्म में स्ट्रक्चर नजर आ रहा होता है, और नट तो पीनट वगैरह उसको आप जानते होंगे यकीनन के बारे में। ये है लेग्यूम पॉड जो मटर की फली आपको नजर आ रही है, ये एक लेग्यूम फ्रूट है इनका। द ग्रोइंग सीजन वुड जनरली बी शॉर्टेस्ट इन विच बायोम, शॉर्टेस्ट ग्रोइंग सीजन होता है ये नॉर्दर्न मोस्ट जो कॉनिफेरस फॉरेस्ट है जिन्हें हम नाम देते हैं टैगा, उनके अंदर सवाना ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स हैं, इनमें भी अच्छी खासी प्रोडक्टिविटी होती है। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट ये तो मोस्ट जो है वो अबंडेंट या मोस्ट रिच इन बायोडाइवर्सिटी फॉरेस्ट है। टेम्परेट डिसीडियस फॉरेस्ट, इनमें भी जो ग्रोइंग सीजन है वो सफिशियंट होता है, रेनफॉल सफिशियंट है, इसमें भी 750 से अबव है। तो टैगा ये जो ट्रैकलेस फॉरेस्ट, थिक फॉरेस्ट बोला जाता है इनको, इनमें शॉर्ट ग्रोइंग सीजन है ड्यू टू लो टेम्परेचर। वन डिफरेंस बिटवीन अ कैंसरस सेल एंड नॉर्मल सेल इज दैट कैंसरस सेल इज unable to synthesize DNA, no, it's not the reason. Cell cycle of the cancer cell is arrested at S phase, not at all, they are continuously dividing. Cancer cell continue to divide even when they are tightly packed. Yes, they continue to divide. Jabki normal cells aisa nahin karte, wo ek limit tak divide karte hain. Charlie is the right option. Cancer cells cannot function properly because they suffer from density dependent inhibition, no. They cannot function properly because they are not fully grown, they are undifferentiated. So Charlie hamare paas right option hai.
Question number 56. During protein synthesis of the ribosomes, dash pairs with dash. Nucleotide nucleoside ke saath bilkul bhi nahi, ye to pairing nahi ho rahi hoti bilkul. Codon and anticodon, yes. Jab protein synthesis ho rahi hoti hai, to messenger RNA ke upar maujood hote hain beta codons, which pairs with the anticodons of transfer RNA. To ye codon aur anticodon ki pairing hogi ribosome ke upar protein synthesis ke time pe. जबकि अमाइनो एसिड के साथ बाइंड कर रहा होता है ट्रांसफर आरएनए का 3' एंड और मैसेंजर आरएनए डीएनए के साथ नो वो पेयर नहीं करता बल्कि न्यूक्लियस में से बनने के बाद आरएनए साइटोप्लाज्म में प्रोटीन सिंथेसिस के लिए आ चुका होता है. क्वेश्चन नंबर 57 द प्रोटेक्शन इंप्रूवमेंट एंड वाइज यूज ऑफ रिसोर्सेज इज नोन एज यू नो इट्स कंजर्वेशन और कंजर्वेशन में सारे एस्पेक्ट्स आ जाते हैं जो मेनली वाइज यूज है एनवायरमेंट को प्रोटेक्ट करने के हवाले से. विच इज द एरिया वेयर बलूचिस्तान ब्लैक बियर डज नॉट एग्जिस्ट डू नॉट एग्जिस्ट. तो हमारे पास ये जो बलूचिस्तान ब्लैक बियर है ये ज़ियारत में मिल जाता है, कलात में है, कुसदार में भी इसकी जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन ऑब्जर्व की गई है, लेकिन कोहिस्तान का जो एरिया है वहां पर ये मौजूद नहीं है. एज यू कैन सी दिस इंफॉर्मेशन फ्रॉम द गूगल, ज़ियारत, कलात एंड कुसदार. और ये ब्लैक बियर एक रेयर मैमल्स में आता है जो पाकिस्तान के अंदर भी जो है वो पाया जाता है. इट्स शोन हियर. क्वेश्चन नंबर 59. विच ग्रुप ऑफ फिश इज क्लोज रिलेटिव टू द टेट्रापोड्स. तो टेट्रापोड्स इवॉल्व हुए एक्चुअली लोब्ड फिन फिशेस से जिन्होंने अपेंडेजेस बिल्ड की थी. शार्क्स, लैम्प्रेस या रे फिन फिशेस, दे आर फार अवे. राइट ऑप्शन है अल्फा. ये है लोब्ड फिन फिशेस व्हिच अल्टीमेटली चेंज इनटू एरियल एम्फीबियंस. तो इनको इंसेस्टर कहा जाता है टेट्रापोड्स. टर्म म्यूटेशन सबसे पहली दफा किसने यूज की थी? ह्यूगो डी वेरीज. पहली दफा जब म्यूटेशन की टर्म यूज की गई तो ये और रिस्पेक्ट में थी न्यू एवोल्यूशनरी ट्रेंड्स के हवाले से. अब हम जानते हैं कि डीएनए के हवाले से इसको यूज किया जाता है. ये कॉल कॉर्न्स, ह्यूगो डी वेरीज और एरिक वॉन शर्मैक इनको शो किया गया. ये वो साइंटिस्ट हैं जिन्होंने मेंडल का वर्क rediscover किया था 1900. Which of the following enzyme plays a central role in the control of cell cycle? तो cyclin जो proteins होती हैं cyclin related जैसे cyclin dependent kinase, ये enzyme सबसे important role play करता है in the regulation of cell cycle. Maturation promoting factor cyclins का भी role होता है, लेकिन central role जो है वो cyclin dependent kinases का है. The combination of Darwinian theory and population genetics is referred as neo-Darwinism, modern senses. ये इसको बोलते हैं reconciliation theory. 2015 का जो हमने पेपर डिस्कस किया उसमें भी क्वेश्चन था कि डार्विनिज्म क्या थी, वेरिएशन, इनहेरिटेंस, नेचुरल सिलेक्शन के बारे में. न्यू डार्विनिज्म में जीन म्यूटेशन, मेंडेलियन इनहेरिटेंस, पॉपुलेशन जेनेटिक्स मेनली इसको जो है वो साथ कंबाइन किया गया. न्यू ट्रेंड्स को कॉन्टिजेंसी, स्पेशिएशन एंड ट्रेंड्स. जबकि इंटेग्रेटेड सेंसेस भी है जिसमें बाकी एस्पेक्ट्स को भी ऐड किया गया है. हु कॉइन्ड द टर्म सिवालिक फॉर द फर्स्ट टाइम. सिवालिक की एक पूरा आपके लिए माउंटेन रेंज है, पोठोहार रेंज जिसको हम बोलते हैं, पाकिस्तान के जो एरिया में प्रेजेंट है ये नॉर्दर्न साइड पे रावलपिंडी वाला एरिया में, इंडिया में, नेपाल, भूटान, यहाँ पे मैमल्स के हवाले से अच्छे खासे फॉसिल रिकॉर्ड मिलते हैं. एक्चुअली जो टर्म कॉइन की गई वाज टर्म्ड बाय for the first time it was used in 1832 by Cotley. यहाँ पे मुझे जो कोई साइंटिस्ट का नेम इनमें से नहीं मिला लेकिन इसको रिकोट किया था मेडली कॉट जो अल्फा ऑप्शन में लिखा हुआ उसने 1873 में. ये आउटर मोस्ट सब हिमालयन रेंजेस हैं विच अकर बिटवीन द रिवर गंगास एंड रिवर यमुना दैट यील्डेड फॉसिल्स नियर हरिद्वार. और बाद में जो है वो शिवालिक हिल्स का नेम इट वॉज हाउएवर गिवन लेटर बाय द फाल्कोनर इन 1835. तो शिवालिक की जो टर्म है फॉर द फर्स्ट टाइम ये कॉटले ने यूज की थी 1832 में. विच ऑफ द फॉलोइंग इज द नेशनल फिश ऑफ पाकिस्तान. तो नेशनल फिश है पाकिस्तान के अंदर माशी. थ्रेट्स टू द एक्वेटिक बायोडाइवर्सिटी. एक्वेटिक बायोडाइवर्सिटी में क्या थ्रेट्स हैं? हैबिटेट लॉस है, डिग्रेडेशन है, पोल्यूशन, इन्वेसिव स्पीशीज, ये सारे थ्रेट जो है वो एक्वेटिक बायोडाइवर्सिटी को इफेक्ट कर रहे होते हैं. एक्वेटिक बायोडाइवर्सिटी पे इनका असर होता है. नेक्स्ट हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 66.
who coined the term homeostasis in tendency, the tendency towards internal stability? The concept of regulation of internal environment, you know, it's as compared to the external environment. सबसे पहले इसको जो है वो described by French physiologist Claude Bernard in 1849. And the word homeostasis was coined by Walter Bradford Cannon in 1926. So, इस केस में राइट ऑप्शन हमारे पास है बीटा, वॉल्टर कैनन. क्रेब्स साइकिल एंड ग्लाइकोलिसिस आर रेगुलेटेड बाय द एंजाइम. इसमें जो मेजर एंजाइम रेगुलेशन में इन्वॉल्व है दैट इज फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज. एरोलेज ऑफ द ग्लाइकोलिसिस का एंजाइम है वो सच रेगुलेटरी एंजाइम नहीं है. फॉस्फेटेज और न्यूक्लियेज यहाँ पे कंसर्न नहीं है. मेजर रेगुलेटरी एंजाइम जो ग्लाइकोलिसिस को भी रेगुलेट कर रहा होता है और अल्टीमेटली क्रेब्स साइकिल को भी, इससे हम बोलते हैं पाइरूवेट, सॉरी फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज. सेल्स इन्वॉल्व्ड इन द प्रोटेक्शन सपोर्ट एंड नरिशमेंट विद इन द नर्वस सिस्टम दे आर कॉल्ड ग्लियल सेल्स और न्यूरोग्लिया. ये मेजोरिटी सेल्स होते हैं, इवन न्यूरोन से भी ज्यादा जो ग्लियल सेल्स है उनकी अवेयरनेस होती है. सेंट्रल नर्वस सिस्टम में माइक्रोग्लिया है, एस्ट्रोसाइट्स हैं, पेंडाइमल सेल्स हैं और ओलिगोडेंड्रोसाइट्स. जबकि पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में मेनली श्वान सेल्स मौजूद होते हैं जो न्यूरॉन को कवरिंग दे रहे होते हैं. सो राइट ऑप्शन है इसमें बीटा. क्वेश्चन नंबर 69. अ स्पेशलाइज्ड मच रिड्यूस्ड शॉर्ट अंडरग्राउंड स्टेम कंपोज्ड ऑफ ब्रॉडली कॉनिकल डिस्क इज कॉल्ड. तो ये प्लांट्स के अंदर कहलाता है बल्ब जो कॉनिकल डिस्क के साथ प्रेजेंट होता है अनियन में. इसकी एग्जाम्पल यहाँ पे शोन है इस फॉर्म. Question number 70. There are two ring forms of glucose, alpha and beta, because alpha option में लिखा हुआ the two forms are made from two structural isomers of glucose. ऐसा नहीं है, कोई dextral या levo structure glucose का दोनों alpha beta forms बना सकते हैं. So alpha is not the right option. They arise from different linear non-ring formulas. No, ऐसा भी नहीं है, वो same formula जो containing sugar उससे भी develop हो जाती है. Different carbons of the linear structure joined to form a ring, ऐसा भी नहीं होता, 1 or 5 ही join कर रहे हों तब भी alpha beta structures बनते हैं. When the ring closes, the hydroxyl group at the point of closure can be trapped either in the upper or lower position. तो ये वाली option बिल्कुल सही है. So right option है इसमें delta. ये alpha और beta glucose stone है, carbon number 1 की position की base पे. Last hydroxyl की नस्बत अगर पहला hydroxyl lower side पे है तो इसे हम बोलते हैं alpha form. और अगर दोनों सेम प्लेन में है तो उसे हम नाम देंगे बीटा फॉर्म. द मैकेनिज्म ऑफ इनटेक ऑफ डीएनए फ्रेगमेंट्स फ्रॉम द सराउंडिंग मीडियम बाय अ सेल इज कॉल्ड. तो डीएनए, ये भी लास्ट पेपर में भी हमने इस क्वेश्चन को डिस्कस किया कि ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसडक्शन, ट्रांसफेक्शन और कंजुगेशन डिफरेंट वेज है जिससे बैक्टीरिया डीएनए लेते हैं. अगर एनवायरनमेंट से ले रहे हैं तो ये होगा ट्रांसफॉर्मेशन, और अगर लिविंग सेल से बैक्टीरिया ले रहे हो दैट्स टर्म्ड एज कॉन्जुगेशन. अगर वायरल ट्रांसमिशन हो डीएनए की तो उसे हम बोलते हैं ट्रांसडक्शन, और अगर एक्सपेरिमेंटली बैक्टीरिया के अंदर डीएनए इलेक्ट्रिकल शॉक वगैरह के थ्रू इंजेक्ट किया जाए खुद दैट इज ट्रांसफेक्शन. हु क्रिएटेड द फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल? इट इज नॉट राइबोसोमल, इट इज रिकॉम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल. इट वॉज created by Paul Berg for the first time in 1972. Question number 73. The virus commonly used to infect cell cultures for the production of interferon. वैसे तो interferon enveloped viruses अक्सर enveloped viruses बड़ी आसानी से produce करते हैं, लेकिन experimentally जिसको ज्यादा use किया गया है interferon की production के लिए वह Sendai viruses. नॉन इन्वेलप्ड में पोलियो वायरस भी इंटरफेरॉन की प्रोडक्शन करता है, और स्मॉल पॉक्स वायरस इन्वेलप्ड है ये भी कर सकता है जो है वो इसकी प्रोडक्शन, लेकिन सेंडाई वायरसेस को कॉमनली यूज किया जाता है फॉर स्टडी ऑफ इंटरफेरॉन प्रोडक्शन बाय लीकोसाइट्स. एससीआर इज इन्वॉल्व्ड इन, तो ये लिपिड सिंथेसिस भी करते हैं और डिटॉक्सिफिकेशन भी. ये लिखे हुए दोनों फंक्शन हमारे पास अल्फा ऑप्शन में. सो राइट ऑप्शन है यहाँ पे अल्फा. All of the following substances can pass through the cell membrane except. So cell membrane हमें पता है selectively permeable होती है. इसमें से smaller molecules या non-polar substances easily cross कर जाते हैं. But polar substances, specially charged ions, they face difficulty
उनको चैनल प्रोटीन्स का सहारा लेना पड़ता है, दे कैन नॉट क्रॉस द लिपिड बायलेयर. तो इसमें राइट ऑप्शन होगी डेल्टा, जो कि एक आयन है. वाटर भी यूजली गुजर जाता है, इसके लिए एक्वापोरिन्स भी मौजूद होते हैं, इसके अलावा भी पास थ्रू कर सकता है. बैक्टीरियल सेल वॉल इज मेड अप ऑफ एन एसिटाइल ग्लूकोसामाइन, यस मिरामिक एसिड भी इसमें होता है पेप्टाइडोग्लाइकन में, और अमाइन एसिड तो इसका हिस्सा है ही पेप्टाइडोग्लाइकन का. सो राइट ऑप्शन है डेल्टा, इनके स्ट्रक्चर्स गिवन है. सेकेंडरी सेल वॉल ऑफ प्लांट इज लोकेटेड ऑन द इनर साइड ऑफ द प्राइमरी वॉल और आउटर साइड. तो जाहिर है इनर साइड पे प्रेजेंट होगी. अगर आप इस डायग्राम को देख सकें कि आउटर मोस्ट मिडल लैमेला शोन है, जो दो एडजेसेंट सेल्स के दरमियान होता है एक्चुअली, उसके इनसाइड प्राइमरी वॉल है और इनर मोस्ट स्ट्रक्चर आपको नजर आ रहा होगा वो है सेकेंडरी सेल वॉल. सो राइट ऑप्शन है यहाँ पे बीटा, इनर टू द प्राइमरी सेल वॉल. फ्लावरिंग प्लांट्स फर्स्ट अपीयर्ड ड्यूरिंग विच जियोलॉजिकल पीरियड. तो ये हमारे पास फ्लावरिंग प्लांट जिस पीरियड में डेवलप हुए दैट इज नाउन एज लेट जो है अर्ली क्रिटेशियस पीरियड, या उसे कहते हैं कि जो रिसेंट इरा है हमारे पास. क्रिटेशियस में बात कर रहे होते हैं कि ये मीसोजोइक इरा की लास्ट, जो मीसोजोइक इरा का लास्ट पीरियड है, इसमें लेट क्रिटेशियस में कह लें या वहां पे फ्लावरिंग प्लांट्स दे अपीयर अबाउट 130 मिलियन ईयर्स अगो, अर्ली क्रिटेशियस में या कह लें यहाँ पे ये मौजूद थे. तो इसको क्रिटेशियस आप चूज करेंगे इसमें. दीज आर द मोस्ट हाईली इवॉल्व्ड आर्थ्रोपोड्स. गिवन ऑप्शन में इंसेक्ट्स गिवन नहीं है, इंसेक्ट्स भी बड़े डेवलप्ड है, लेकिन इंसेक्टा के बजाय उसके बाद अगर सेकेंड ऑप्शन हम देखें तो चेलिसरेटा, ये ग्रुप बड़ा डिवेलप्ड है एज कम्पेयर टू अदर ग्रुप्स. उसमें राइट ऑप्शन है बीटा. यूनिडेमिया में ये सेंटीपीड्स मिलीपीड्स और क्रस्टेशियन एक्वेटिक आर्थ्रोपोड्स में आ जाते हैं. स्टेटोसिस्ट इन वेरियस गैस्ट्रोपोड्स सेफेलोपोड्स क्रस्टेशियंस, ये एक जियो रिसेप्टर के तौर पे स्ट्रक्चर यूज होता है. स्टेटोसिस्ट एज शोन द राइट साइड, ये इनवर्टिब्रेट जियो रिसेप्टर है जिसमें एक स्टेटोलिथ सोनी स्ट्रक्चर मौजूद होता है जो फ्लूइड के अंदर मूव करता है और ग्रेविटी की डिटेक्शन में असिस्ट करेगा. नेक्स्ट, ये जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है. ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम फेमस बुक है स्टीफन हॉकिंग की, वन ऑफ द ग्रेटेस्ट साइंटिस्ट इन द फिजिक्स. तो स्टीफन हॉकिंग ने बुक लिखी थी अ ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम फ्रॉम द बिग बैंग टू द ब्लैक होल्स. आई होप सो कि ये सारे फेमिलियर हैं आप इससे. एस्मारा इज द कैपिटल ऑफ अफ्रीकन कंट्री, एक इरिट्रिया, वहां का ये कैपिटल है एस्मारा. और ये इथियोपिया के साथ आप देख सकते हैं इरिट्रिया, जिसमें एस्मारा कैपिटल जो है वो शोन है. द ग्रेटेस्ट द ग्रेट बैरियर रीफ, ये कहाँ पे मौजूद है? ऑस्ट्रेलिया की जो कोस्टल रीजन है, कोस्टल एरिया है, वहां पर तकरीबन 1429 माइल्स जो एरिया है वो ग्रेट बैरियर रीफ कवर कर रहे हैं. पाकिस्तान की जो हिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन है, ख्वाजा नाजमुद्दीन वाज फोर्स टू स्टेप डाउन एज प्राइम मिनिस्टर बाय द गवर्नर जनरल. तो इसको स्टेप डाउन करवाया था इसी के सिलेक्टेड गवर्नर जनरल ने, मिस्टर गुलाम मोहम्मद ने, और बाद में जो है वो ये ख्वाजा नाजमुद्दीन है साहब और ये हैं जी मिस्टर गुलाम मोहम्मद गवर्नर जनरल थे उस टाइम. मिस्टर ए ओ ह्यूम वो ऑन whose initiative the Indian National Congress was established. ये वो है जिसने जी इंडियन नेशनल कांग्रेस की बुनियाद रखी थी, और ये फॉर्मर मेंबर ऑफ सिविल सर्विस थे ब्रिटिश जो है वो उनके अंदर रिटायर्ड ब्रिटिश इंडियन सिविल सर्विस ऑफिसर एलन ऑक्टेवियन ह्यूमे founded the National Congress. Robin Williams who committed suicide was a famous, ये 2014 में इसने suicide commit की थी भाई, और ये फेमस एक्टर कॉमेडियन था हॉलीवुड का. इसने 2014 में डिजीज से तंग आके, जो डिमेंशिया से रिलेटेड डिजीज थी, उसकी डिजीज की वजह से सुसाइड कमिट किया था. हाउ मेनी मेंबर स्टेट्स देयर आर इन द सार्क? सार्क में सात मेंबर्स थे इनिशियली 1985 में, बाद में 2005 में अफगानिस्तान भी इसमें शामिल हुआ, और अब सार्क के जो टोटल मेंबर्स हैं ये हैं 8. अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव्स, नेपाल, पाकिस्तान एंड श्रीलंका. यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन इज अ यूनिवर्सल ऑर्गेनाइजेशन. व्हिच ऑर्गन ऑफ द यूनाइटेड नेशन हैज फुल रिप्रेजेंटेशन ऑफ ऑल मेंबर स्टेट्स ऑफ द यूएन? तो एक और सोशल जो ऑर्गेनाइजेशन वो भी नहीं, जनरल असेंबली में
यूएनओ के जो सारे मेंबर्स हैं, रिप्रेजेंटेटिव मेंबर्स हैं, वो इसको रिप्रेजेंट करते हैं. तो ये लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म है उनका बाकी ऑर्गन्स में से, जो टोटल 6 ऑर्गन्स हैं. ये कॉस्को जो है जो लिखा हुआ इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल है, सिक्योरिटी काउंसिल और सेक्रेटरी. द ऑपरेटिंग सिस्टम इन कंप्यूटर ये मैनेज कर रहा होता है मेमोरी को, प्रोसेसर को भी, इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस को भी. जाहिर है जो विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो सारी चीजों को मैनेज कर रहा होगा. अ रेड वेवी लाइन जब आप टाइप कर रहे होते हैं कंप्यूटर में तो वो किस चीज को शो करती है? ये शो करती है स्पेलिंग मिस्टेक्स को. ये हम एक इसकी एग्जाम्पल भी आगे देखते हैं कि स्पेलिंग मिस्टेक्स जो है उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन है इसी पेपर में. 500 kg मीट है जी आपके पास और आप 20 लाइंस को फीड कर रहे हैं टजू. मैथमेटिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन है सिंपल सा. और फॉर हाउ मेनी डेज विल 200 kg ऑफ मीट विल फीड 14 लाइंस. तो इसको सॉल्व करने के लिए हम देखते हैं कि इसमें 4 इसका आंसर कैसे आया. अगर 500 जो kg मीट है 20 लाइंस फीड कर रहे हैं उसको फॉर 7 डेज, तो पर लाइन जो है वो 25 kg आ रहा है फॉर 7 डेज. इस तरह 200 को 14 से डिवाइड कर ले 14 लाइंस के ऊपर, तो पर केजी जो है वो पर लाइन जो है आ रहा है 14.286 केजी, लेकिन डेज हमें पता नहीं है. अब क्या करेंगे, अब इनकी जो है वो रेशियो ले लेंगे 25/7, कि 25 केजी एक लाइन के लिए 7 डेज के लिए. 14.286 फॉर हाउ मेनी डेज वी डोंट नो. तो इसको जो है वो मल्टीप्लाई कर दें 25x7 और 14.286 को मल्टीप्लाई करें तो ऑलमोस्ट 100.02 आता है. तो 20x is equal to 100 और x is equal to 100 by 25. तो इसमें आंसर आ जाएगा 4 days. ये 4 days के लिए enough होगा for 14 lines. Complete the number series. ये इसमें 2, 7, 14, 27 और 47 है. 2 में 5 add किया जा रहा है, फिर 7 add हो रहा है और फिर 9. इसका मतलब है हर दफा हम दो digit बढ़ा के add कर रहे हैं. 2 में 5 add किया 7, 7 में फिर 7 ऐड किया, फिर हमने 9 ऐड किया. अब हमें 11 ऐड करना होगा तो आएगा 34. 34 में फिर हमें 13 ऐड करना होगा तो तब आएगा 47. यानी हर दफा जो नंबर हम ऐड कर रहे हैं उसमें पहले से दो डिजिट्स ज्यादा ले रहे हैं सीक्वेंस में. तो इसमें राइट ऑप्शन है 34. कंप्लीट द प्रोवर्ब देयर इज नो प्लेस लाइक, ये एक फेमस प्रोवर्ब है, देयर इज नो प्लेस लाइक होम. तो इसमें राइट ऑप्शन था अल्फा. What is the synonym of successive? तो इसका मीनिंग बनता है successive, यानी continuously, sequential way में जो चीजें चल रही हों उसे sequential या successive हम नाम देते हैं. What is the antonym of latent? तो इसका antonym बनता है implicit, opposite जो है वो hidden का बड़ा implicit clear या. Find the correctly spelled word. अब इसमें affidavit, AFFID AVIT के साथ जो है वो एग्जैक्ट इसकी पर जो है वो स्पेलिंग है, बाकी स्पेलिंग गलत है. अब इसको हम जो है इसके स्लाइड शो को खत्म करें तो वो रेड बेबी लाइंस इसके अंडर नजर आ रही होंगी. पोलिनेशन इज परफॉर्म बाय डिफरेंट वेज. तो बर्ड्स जो पोलिनेशन करते हैं, यू नो बर्ड्स, आप तो बायोलॉजिकल साइंसेज के स्टूडेंट हैं, बर्ड्स की स्टडी को हम बोलते हैं ऑर्निथोलॉजी. और बर्ड्स जो पोलिनेशन परफॉर्म कर रहे होंगे इट विल बी ऑर्निथोफाइली. Question number 98. Wood is the basic raw material used in the manufacture of, you know, it's used in paper. Two questions jo hai wo Urdu literature se related bhi the, jaise ki proverb thi Urdu ki zarbul misal thi, ki inme se kaun si theek hai, aaj mare kal agla din ya dusra din. To isme aaj mare kal dusra din ye answer tha. Aur last pe ek sher bhi tha ji Ahmed Faraz sahab ka, ab ki tajdeed e wafa ka nahi inka jana, yaad kya tujhko dilayein तेरा पीमा जाना. तो उसमें राइट ऑप्शन थी चार्ली अहमद फराज और 99 क्वेश्चन में राइट ऑप्शन था बीटा. इट वाज ऑल अबाउट इट्स पेपर. आई होप सो कि पेपर आपको कुछ जो कॉन्सेप्ट्स हैं बायोलॉजी के उससे रिलेटेड हेल्प करेगा और अल्टीमेटली ये भी समझने में हेल्प करेगा कि पीपीएससी किस तरह के जो क्वेश्चन पूछ रहे हैं, किस तरह के क्वेश्चन इसमें आ रहे हैं. तो 2017 में एक नई चीज ऐड हुई थी 20 जनरल नॉलेज के क्वेश्चन. इसका मतलब है स्टूडेंट्स आपको साथ साथ जनरल नॉलेज भी देखना होगा. थैंक यू सो मच एंड बेस्ट ऑफ लक फॉर योर टेस्ट. अल्लाह हाफिज़.